एक दफ़ा एक कुत्ता था जो खाने की तलाश में रात दिन गलियों में फिरता था। एक दिन उसे एक बड़ी रसीली हड्डी मिली और उसने फ़ौरन उसे अपने मुंह के दरमियान पकड़ा और घर ले गया। घर जाते हुए उसने एक दरिया अबूर किया और एक और कुत्ते को देखा जिसके मुंह में बड़ी हड्डी भी थी। वो हड्डी अपने लिए भी लेना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसने उसको अपने मुंह में खोला, जिस हड्डी को वो काट रहा था वो दरिया में गिरकर डूब गई। उस रात वो भूखा घर चला गया। कहानी का इखलाक: अगर हम हमेशा दूसरों के पास हसद करते हैं तो हम लालची कुत्ते की तरह जो कुछ हमारे पास पहले से मौजूद है उसको खो देते हैं। लिहाजा बच्चों, इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए, ना ही दूसरों से हसद करना चाहिए।